भारतीय रेलवे हमेशा नीले कुच का इस्तेमाल ज्यादा क्यों करते हैं? चलो छोटी से वीडियो में जानते हैं। भारतीय रेलवे में सबसे ज्यादा नीले रंग के ट्रेन के डब्बे का इस्तेमाल होता है। इसे इंटीग्रल कोच कहते हैं। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री तमिलनाडु में है। ये भारतीय रेलवे के अधीन काम करती है। इसमें जनरल एसी से लेकर हर तरह के कोच बनाए जाते हैं। ये कोच लोहे के बने होते हैं। इस तरह के कोच को मेल, एक्सप्रेस, सुपरफास्ट सभी ट्रेनों में लगाए जाते हैं। ऐसे कोच वाले ट्रेनों की रफ्तार 70 से 140 किलोमीटर होती है। 10 या 18 यात्रियों को ले जा सकता है। ऐसे ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें